एक मशीन जिसने दुनिया बदल दी। स्टीम इंजन ने फैक्ट्रीज, ट्रेन्स और इंडस्ट्री को जन्म दिया और इंसान को ताकत दी। 1712 में थॉमस न्यूकमन ने पहला स्टीम इंजन बनाया। 1769 में जेम्स वॉट ने इसे पावरफुल और एफिशिएंट बना दिया। इंग्लैंड में पानी गर्म होता है, स्टीम बनती है। स्टीम प्रेशर पिस्टन को ढकेलती है, पिस्टन घूमता है और मशीन चल पड़ती है। स्टीम इंजन से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन शुरू हुई। आज बिजली, टरबाइन्स और मॉडर्न इंजन्स सब इसी सोच का नतीजा है।